Assalamu alaikum, dear students of 8th class. Again, we will discuss. Again, we will discuss few things about this chapter, that is sound. So today, आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं, that is sound. साउंड क्योंकि चैप्टर का नाम भी है, आज हम पढ़ेंगे इसकी साउंड जो है, साउंड की दो किस्में हैं, दो ब्रांचेस हैं इसकी। एक जो है, एक को हम ऑडिबल साउंड कहते हैं, AUDIBLE, ऑडिबल साउंड नंबर 1, एंड नंबर सेकंड इज इनऑडिबल साउंड, AUDIBLE, इनऑडिबल साउंड। अब ऑडिबल साउंड, ऑडिबल हम किसको कहेंगे और इनऑडिबल किसको कहेंगे? ऑडिबल हम इसको कहेंगे जो हम अपने कानों के जरिए जो हम सुन सकते हैं, दैट इज हियरेबल। ऑडिबल मीन्स हियरेबल, जो हम सुन सकते हैं अपने कानों से। The sound which we can hear, or the sounds which we can hear, are human beings or some animals that can hear, that is known as audible sound. So audible sounds are those sounds that we can hear, or our ears can hear. These are known as audible sounds. And second one is inaudible. Audible and inaudible sounds that we cannot hear. Our human beings or animals cannot hear through ears. जो साउंड्स, जो आवाज हम कानों के जरिए नहीं सुन सकते हैं, तो इनको हम कहेंगे ऑडिबल साउंड्स। जो हम सुन सकेंगे, हियरेबल जो होंगे, साउंड्स दैट वी कैन हियर, जो हम सुन सकते हैं अपने कानों से, उनको हम कहेंगे ऑडिबल साउंड। और जो हम अपने कानों से सुन नहीं सकते हैं, उसको कहेंगे इनऑडिबल साउंड। तो इसका एक रेंज होता है, इसकी एक फ्रीक्वेंसी होती है। वो फ्रीक्वेंसी क्या है? इसके लिए साउंड की एक फ्रीक्वेंसी होती है, साउंड फ्रीक्वेंसी। एक रेंज होता है, न इससे ज्यादा होना चाहिए न इससे कम होना चाहिए। फ्रीक्वेंसी में थोड़ा सा आपको समझाऊं, इस तरह की अगर हम साउंड लेंगे या वॉइस लेंगे, तो ड्रम की साउंड जो होती है, ड्रम की वॉइस जो होती है, दैट इज ड्रम की फ्रीक्वेंसी जो होती है वो लो होती है, लो फ्रीक्वेंसी इसकी होती है, फ्रीक्वेंसी इसकी लो होती है ड्रम की। इस तरह अगर हम इसकी बात करें, क्या कहते हैं इसको, विसल की, इसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है वो हाई होती है। फ्रीक्वेंसी ऑफ ड्रम इज लो एज कंपेयर टू फ्रीक्वेंसी ऑफ विसल, इट्स हाई। इसी तरह अगर हम देखें, यही आवाज हम साउंड, यानी कि ड्रम की साउंड जो होती है, इसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है वो लो होती है, इसका पिच जो होता है वो लो होता है, डुम डुम डुम। विसल की इसकी हाई फ्रीक्वेंसी होती है, इसकी आवाज जो होती है बहुत तेज होती है। तो यहां से हमें लो फ्रीक्वेंसी का भी थोड़ा सा मैंने समझाया था, तो आज मैं इसकी तरफ और थोड़ा गया, क्योंकि यहाँ पे साउंड फ्रीक्वेंसी का ये रेंज आया कि एक ह्यूमन बीइंग के लिए साउंड का जो रेंज है, नॉर्मल रेंज जो है, इसका क्या होता है।
इसी तरह हम अगर बात करेंगे चिल्ड्रन की, बच्चों की, इनकी जो वॉइस जो होती है, इनकी आवाज जो होती है, दैट इज हाई एज कंपेयर टू अडल्ट। अडल्ट की जो फ्रीक्वेंसी होती है, जवान की जो फ्रीक्वेंसी होती है, आवाज जो होती है उसकी, वो उतनी तेज नहीं होती है। इट इज लो frequency of the adult voice is low as compared to the voice of children. The voice of children is very voice of children. Voice of children is very high frequency इनकी होती है, बहुत तेज होती है voice of children. इसी तरह अगर हम देखें voice of man, इसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है लो होती है एज कंपेयर टू वॉइस ऑफ वुमेन। इट्स वेरी हाई, द फ्रीक्वेंसी ऑफ द वॉइस ऑफ वुमेन इज हाई। तो यहां पे जो हम डिनोट इसको करेंगे, इसको हर्ट्ज में हम करते हैं, जिसकी सिंबल एच जेड है। तो यहां पे 20 हर्ट्ज, 20 एच जेड, 20 हर्ट्ज to 20,000 हर्ट्ज इसका नॉर्मल रेंज होता है। अब इसका जो होता है, जो इनऑडिबल साउंड, ये ऑडिबल साउंड की, इनऑडिबल साउंड की जो रेंज होता है, दैट इज फ्रीक्वेंसी रेंज जो इसका होता है, that is less than 20 hertz, 20 hertz or more than 2000 hertz, more than 20,000 hertz. तो इस ऑडिबल साउंड को हम इंफ्रासोनिक साउंड भी कहते हैं, और इनऑडिबल साउंड को हम अल्ट्रासोनिक साउंड भी कहते हैं। तो ये था आज के बारे में ऑडिबल साउंड और इनऑडिबल साउंड के बारे में। ऑडिबल साउंड उसको हम कहेंगे जो हम कानों से, वो आवाज़ जो हम कानों से आराम से सुन सकते हैं, और जो हम कानों के ज़रिए नहीं सुन सकते हैं, that sound is called inaudible sound. तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा। दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।